फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं रिव्यू लेकर आया हूँ स्वीटोन 6.5 इंच वूफर स्पीकर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। इसकी फ्रंट साइड है, काफ़ी अच्छी है। यह बैक साइड है, मैग्नेट काफ़ी हैवी है, कोई कमी नहीं है इसमें। यह 4 ओम 40 वाट में है। इसकी साउंड टेस्ट भी करेंगे, वीडियो में बने रहें। क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी है। इसके स्पाइडर की क्वालिटी भी अच्छी है और फ्रंट साइड भी बहुत नीट एंड क्लीन है। यह रबर में रहता तो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहता, पर फिर भी ठीक है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। यह मैंने स्वीटोन के वेबसाइट से ख़रीदा है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप भी खरीद सकते हैं वहाँ से, या लोकल मार्केट से भी ले सकते हैं। चलिए इसकी साउंड टेस्ट करते हैं, कुछ परफॉर्मेंस देखते हैं कैसा है।